दोस्तों हम आमतौर पर रोज ही तकरीबन अपनी उंगलियों और गर्दन के पटाखे निकालते हैं, लेकिन क्या हो अगर मैं आपसे कहूँ कि गर्दन का पटाखा निकालने से आपका अपना पटाखा भी निकल सकता है? तो वो कैसे, आइए बताता हूँ। दोस्तों जब हम अपनी गर्दन का पटाखा निकालने के लिए इधर उधर मूव करते हैं तो साथ में हमारे जॉइंट्स भी मूव होते हैं, और जॉइंट्स मूव होने की वजह से जॉइंट्स में जो फ्लूइड होता है उसके स्मॉल एयर बबल्स स्प्लैश होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें एक पॉपिंग साउंड सुनने को मिलती है। लेकिन दोस्तों अगर हमने अपनी गर्दन को बहुत तेजी से या बहुत फोर्सफुली इधर उधर मूव किया तो इसकी वजह से आपके दिमाग तक खून लेकर जाने वाले ब्लड वेसल में टेयर आ सकता है, और बहुत ही कम केसेस में इसके कारण एक ब्लड क्लॉट भी बन सकता है जो कि दिमाग तक जाता है और इंसान के नेचुरल ब्लड फ्लो को रोक देता है। और इस सब के चलते आपका पत्ता इस दुनिया से कट भी सकता है, क्योंकि ये सब चीजें एक हार्ट अटैक को जन्म देने के लिए काफी हैं।